ट्रक ड्राइवर बलूचिस्तान पुलाव। एक हाईवे पर एक ढाबा रहता है, उस पर बलूची पुलाव ढाबा करके बोर्ड रहता है। उसके मालिक का नाम सिक्का था। सिक्का वहां पर खुद बलूची पुलाव बनाता था। उसका घर भी उसी ढाबे में रहता है। उसके बीवी बच्चे भी रहते हैं। उसको बलूची पुलाव बनाना उसके पिताजी ने सिखाया था। अब उसके पिताजी और माँ घर में ही आराम करते रहते हैं। उस ढाबे के पास ट्रक बस रुककर ड्राइवर और सफर करने वाले लोग वहाँ पर पुलाव खाकर सिक्का को पैसा देते रहते हैं। सिक्का उन पैसों को अपने पैसों की पेटी में डालता था। शाम को ढाबा बंद करने के बाद उस पेटी में से पैसे लेकर घर में अलमारी में छुपाता था। एक गांव में सिकंदर करके एक चोर रहता है। वो चेन स्नैचिंग, पिक पॉकेटिंग करके जीता था। एक बार वो वीडियो देख रहा था, उसमें कोई बलूची पुलाव ढाबे के बारे में बता रहा था। उस वीडियो में एक आदमी सिक्का को पैसे देना, सिक्का उन पैसों को पेटी में डालना वो देखकर अरे वाह, यहाँ तो धंधा मस्त चल रहा है। मेरे ख्याल से रोज 50,000 तो भी गिरते होंगे उस पेटी में। उसकी चोरी की है तो बढ़िया रहेगा, ऐसा सोचता है। ऐसे वो एक नकली पिस्तौल लेता है। बाद में उस ढाबे पर पहुंचता है। वहां पर बलूची पुलाव खाता है। बाद में पैसे देने के लिए वो काउंटर के पास आता है। सिक्का, तुम्हारा बिल 200 रुपया हो गया बाबूजी। ऐसा कहते ही सिकंदर उस पर बंदूक तान कर, अच्छा क्या, ईमानदारी से पेटी में का पैसा निकाल कर दे, नहीं तो तेरा सिर उड़ा दूंगा, बोलकर पैसे लेकर ढाबे से बाहर निकलते हुए वहाँ पर खाने वाले लोगों को धमकाता है। किसी ने भी एक कदम भी आगे बढ़ाया तो गोली सीधे तुम्हारे दिल में उतरेगी, ध्यान में रख ले रे भाई, करके बोलते हुए बाइक के पास आकर वो चालू करके चला जाता है। कुछ दूर जाने के बाद वो रुक जाती है। देखे तो बाइक में पेट्रोल नहीं था। तब देखो तो एक ट्रक आ रहा था। उसने लिफ्ट मांगा तो ट्रक वाले ने उसे चढ़ा लिया। वो ट्रक चलाते हुए ड्राइवर, कहाँ जाना है बेटा, गाड़ी को क्या हुआ? सिकंदर, शहर जाना है जी, बाइक का पेट्रोल खत्म हो गया। ऐसा कहता है ड्राइवर। अरे देख लेना था ना बेटा, देखो अभी कितनी तकलीफ हो गई है तुम्हें, कहता है तो सिकंदर, वो चोरते वक्त देखना था, मेरा मतलब है चालू करते वक्त देखना था ना, कह रहा हूँ जी, ऐसा कहता है। थोड़ी देर बाद पुलाव ज्यादा खाया शायद, इसलिए सिकंदर सो जाता है और खर्राटे मार रहा था। इतने में ट्रक का मालिक ड्राइवर को फोन करके, भुलक्कड़ कहीं के, आते वक्त मेरे लिए बलूची पुलाव लेकर आकर के बोला था ना, याद है या भूल गया? ऐसा कहता है ड्राइवर। वो नहीं जी, अभी लेकर आया हूँ जी, 1 घंटे में तुम्हारे पास रहता हूँ जी, बोलकर फोन काट के, ओ तेरी तो मेरी याददाश्त को क्या हो गया, पुलाव लेना भूल गया, अब वापिस जाकर लेना पड़ेगा। फिर इसका क्या, ये तो सो रहा है, ठीक है सोने दो, सोते रहेगा, करके ट्रक को पीछे ढाबे की तरफ घुमाता है। वो ढाबे के पास पहुँचता है तब वहाँ पर पुलिस आकर पूछताछ चल रही थी। नीचे उतरे ड्राइवर से एक जन चोरी के बारे में बताता है। तभी नींद से जागकर सिकंदर इधर उधर देखकर, क्यों ये ट्रक रुकी है, देखेंगे चलो, करके दरवाजा खोलकर नीचे उतरता है। उसको देखकर सिक्का, सर सर वही है सर, उसने ही चोरी किया, करके चिल्लाता है। बस पुलिस लोग उसको पकड़कर जमकर धुलाई करते हैं, जिससे चोरी किया हुआ पैसा पूरा वो सिक्का को वापस देता है। वैसे वो फिर जेल भी जाता है।